आज मैं आपके लिए ब्लैक किचन लेके आया हूँ जो कि बहुत ही सस्ता बना हुआ है और बहुत ही आउट क्लास किचन बना हुआ है। ठीक है, आइए मैं आपको लेके आता हूँ। ये हमारा किचन है। ठीक है, यहाँ पर हमने आर्ट किचन हो रहा है, यहाँ पर हमने रखा है एक ऑर्डर बनाया है। वैसे ये ऑर्डर स्टाइल होता है लेकिन पार्टी की फरमाइश में यहाँ पर जो है हमारा फ्लावर्स आएगा, यहाँ पर फ्लावर्स बना सकते हैं खाना दिया, इसके अंदर ही हमने जाली लगाई है। ठीक है, ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पर हमने कटिंग करी ताकि इसमें पानी यहाँ से गिरता रहे। और ये टोटल जो है ना पीवीसी वर्क है, ये जो लगी है ये देख रहे हैं आप, पीवीसी ये रेगुलेशन की पीवीसी। ठीक है, फिर उसके बाद हमने ये बीच में शेयर करा ताकि खाना का ताकि हमारे सारे सामान वगैरह आते हैं। और इसी तरह ये हमारा शेल्फ है, इसी तरह यहाँ पर भी शेल्फ करा हुआ है। ठीक है, ये हमारी चिमनी है, चिमनी का डिज़ाइन देखेंगे और सिंपल और सोबर अच्छा लगे, खूबसूरत लगे डिज़ाइन ताकि सबको पसंद आए। और इसके नीचे यहाँ पर जो है एग्जॉस्ट लगेगा, ये पीछे बहुत दिया हुआ है। ठीक है, और उसके बाद ये जो हमने चद्दर दिया है सिंपल और सोबर, आजकल इस तरह की चद्दर तो ये हमारी चौसी पर रखी गई है। ठीक है, अब ये जो है आपको पूरा वीडियो दिखाऊंगा इसका। ठीक है, वीडियो में आपको पूरा वीडियो दिखाऊंगा। आपको ये वीडियो बनी कैसी लगी, हमारे एमएक्स वुडवर्किंग को वुडवर्क चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। शुक्रिया, याद रखिएगा एमएक्स वुडवर्क्स, इसको सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्त, ओके, अल्लाह हाफ़िज़।